हेलो भाई लोग, कैसे आप लोग? मेरा ब्लॉग में स्वागत है। जो कि आज हम आए हैं आरा के सिटी कार्ड मॉल में, जो कि हमका कपड़ा की शॉपिंग करना है। तो आप लोग को मॉल के अंदर का दृश्य दिखा रहे हैं, देख लीजिए। छोटे छोटे बच्चा का इधर कपड़ा मिलता है, 2 फ्लोर पे आएगा तो